हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग। आज बादल बहुत ज़्यादा थे, फिर थोड़ी देर में बारिश स्टार्ट हो गई और तेज़ बारिश होने के बाद आधे घंटे बाद मौसम कुछ ऐसा रहा। उसके बाद मैंने बाइक अपनी स्टार्ट की और निकल पड़ा गांव की ओर अपने दोस्तों से मिलने। और तो कोई मुझे नहीं मिला रास्ते पे। फिर मुझे मिले अंकित और किशन। फिर मैंने किशन को बैठा करके साथ में और चल दिए हम लल्ला से मिलने। लल्ला के खेत तरफ जाने का रास्ता कुछ ऐसा है और बीच में यहाँ पे लड़ाई झगड़ा हो रहा था, तो इसको हमने इग्नोर किया और निकल गए आगे की ओर। नदी में पानी काफ़ी ज़्यादा था। नदी का व्यू लेते हुए हम पहुँच गए लल्ला के खेत, जहाँ पे लल्ला और श्रवण हमारा इंतज़ार कर रहे थे।